उस दिन इधर सुनो, उस दिन 3 दिन के बाद मिला था। ऐसा गलती फिर दोबारा नहीं करना। ठीक है। लेकिन एक सेकंड, वहाँ देखो पेड़ के ऊपर। इतना मोटा रस्सी है ना, इतना मोटा रस्सी तो इससे कोई काट भी नहीं पाएगा। चलो। रास्ता आप ही ने काटे थे उस दिन। अरे तुम काटा था उस दिन। हम नहीं काटे थे उस दिन, आप काटे थे रास्ता। नहीं तुम काटा था, तुमको नहीं हम काटे। इस बार कुछ गड़बड़ नहीं होना चाहिए। नहीं होगा गड़बड़, थोड़ा भी कम नहीं होना चाहिए। हाँ इसीलिए। रुको हम बनेंगे, हम नहीं आता है, हम बनेंगे। लेकिन एक सेकंड, रुको हम बनेंगे। बनने के लिए बांध लेता आ जाता है। हेलो। चला यार, उस दिन तो रस्सी काट के भाग गया रे, आज खांसी की वजह से भाग गया रे। अब तुमको किधर ढूंढूंगा रे, बीड़ी पीना तुमको मना किया था रे, लेकिन बीड़ी नहीं छोड़ा। भाई मेरे